ये विंटर आपके बेबी के लिए हैप्पी हो जाएगा अगर आपने ये ट्रिक यूज़ कर ली तो। आपको एक कटोरी में 3 से 4 चम्मच सरसों का तेल लेना है, उसमें 3 से 4 कलियाँ लहसुन की लेनी है और उसे जला देना है और अच्छी तरह से ब्लैक कर देना है। उसके बाद क्या करना है, आपको ये अपने बेबी के फीट पे, चेस्ट पे और पाम हाथ की हथेली में मसाज करना है। अगर आपके बेबी को ज़्यादा कफ एंड कोल्ड है तो आप इसे हर 2-2 घंटे पे करेंगे तो आपके बेबी को बहुत रिलीफ होगा। ट्राई दिस हैक एंड फॉलो मी फॉर मोर वीडियोस एंड कमेंट बिलो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो। थैंक यू मॉम्स, हैप्पी विंटर्स।